भाई जब भी किसी के घर जाता है तो वो लोग या तो उसको पकड़ लेते हैं और घर पर फोन कर देते हैं या फिर खुद पकड़कर घर छोड़ जाते हैं। इस बात से भाई बहुत परेशान हो गया था। आज घर आते ही वो जोर जोर से चिल्लाने लगा कि ये सब लोग मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं। इतने में घर के सारे लोग इकट्ठे हो गए। तो भाई ने दादी को बताया, आप बताओ आपने पैसे दिए हैं लोगों को ये सब करने के। लेकिन दादी चुप रही और पापा की तरफ देखने लगी। अब तो भाई को पूरा यकीन हो गया था कि इन्हीं लोगों ने कुछ किया है। तभी मैंने पापा से कहा, पापा बता भी दो, परेशान है बेचारा। फिर मम्मी और दादी बोली कि अब ये नहीं मानेगा, बता ही दो। तभी पापा ने बताया, बेटा आज से 5 साल पहले जब तुम छोटे थे तो एक दिन अचानक तुम घर से गायब हो गए थे। तो मैंने व्हाट्सएप पे तुम्हारा फोटो डाल दिया था कि बच्चा घर से गायब हो गया है, इसको ज्यादा